अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आज मैं आपको दुआ सुनाने लगा हूँ। यहाँ हम चीख बनते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अगर कोई दूसरा चीख बने तो हम कहेंगे यरहमुकल्लाह। फेसबुक पे चढ़ाने लगा हूँ तो आपने याद रखनी है। तो सबके पास फोटो रखनी चाहिए। मेरे लाइक्स आपने एक दो तीन चार 50 लाइक्स देने हैं आप लोग सारों ने। सबका फोन कर अपने दोस्तों को तो अपनी पूरे घर वाले को बता दिएगा। अल्लाह हाफिज़।